एक बार की बात है, हरियाली से भरे एक बड़े जंगल में 4 दोस्त रहते थे। गधा गुड्डू, बंदर चिंटू, हाथी मोटू और शेर राजावीर। चारों के स्वभाव बहुत अलग थे। गुड्डू गधा भोला और मेहनती था। चिंटू बंदर बहुत चालाक और शरारती। मोती हाथी समझदार और शांत स्वभाव का। और वीर शेर था जंगल का राजा, ताकतवर लेकिन न्यायप्रिय। एक दिन सुबह सुबह जंगल में हल्ला मच गया। पक्षी उड़ते उड़ते चिल्ला रहे थे, नदी का पानी सूखने लगा है। अगर बारिश नहीं आई तो सब प्यासे मर जाएंगे। सभी जानवर डर गए। हाथी मोटू बोला, हमें कोई उपाय सोचना होगा। गधा गुड्डू ने कहा, मैं पानी की तलाश में दूर तक जा सकता हूं। बंदर चिंटू बोला, मैं ऊंचे पेड़ों से देखूंगा कि कहीं बादल तो नहीं बन रहे। और शेर राजा ने कहा, मैं सबका नेतृत्व करूंगा, लेकिन काम सबको साथ मिलकर करना होगा। अगले दिन सब अपने अपने काम पर लग गए। गुड्डू गधा मिट्टी खोदने लगा ताकि जमीन के नीचे से पानी निकले। मोती हाथी पेड़ों की छाया में जानवरों के लिए आराम का इंतजाम कर रहा था। पर चिंटू बंदर को काम करने से ज्यादा मजा शरारत में आता था। वो गुड्डू के पास गया और बोला, अरे गुड्डू भाई, इतनी मेहनत मत कर, पानी खुद ब खुद आ जाएगा। तू तो गधा है ना, थोड़ा आराम कर ले। गुड्डू भोलेपन से बोला, क्या सच में चिंटू भाई? चिंटू हंसते हुए बोला, हाँ हाँ, जरा सो जा, मैं देख लूंगा सब। गुड्डू सो गया और चिंटू ने उसके ऊपर कीचड़ डाल दी। पूरा जंगल हंसी से गूंज उठा। लेकिन जब शेर राजा को पता चला तो उसने चिंटू को बुलाया। शेर बोला, चिंटू, शरारत अलग बात है, लेकिन जब सब मेहनत कर रहे हैं तो मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। चिंटू शर्मिंदा हो गया और सिर झुका लिया। अगले दिन जंगल और सूखा हो गया। पत्ते झड़ने लगे और छोटी नदी का पानी सूख गया। मोती हाथी ने ध्यान से देखा कि जहां पुरानी नदी थी वहां की जमीन थोड़ी नम है। वो बोला, अगर हम यहां गड्ढा खोदें तो शायद नीचे पानी मिले। गुड्डू बोला, मैं खोदता हूं। चिंटू बोला, मैं ऊपर से दिशा बताऊंगा। शेर ने सबको संगठित किया। तीनों ने मिलकर खोदना शुरू किया। गुड्डू अपनी ताकत से मिट्टी निकालता, मोती अपनी सूंड से उसे दूर फेंकता और चिंटू ऊपर से देखता कि कहाँ जमीन गीली है। घंटों मेहनत के बाद जमीन से ठंडा पानी निकलने लगा। सारे जानवर खुशी से झूम उठे। शेर ने कहा, यह हमारी एकता की जीत है। जंगल में सब खुश थे, लेकिन तभी आई चालाक लोमड़ी लीलू। उसे देखकर सबको शक हुआ। वो बोली, वाह, कितना सुंदर तालाब, लेकिन इसका मालिक कौन है? शेर बोला, ये सबका है, पूरे जंगल का। लीलू ने मन ही मन सोचा, अगर मैं इस तालाब पर कब्जा कर लूं तो सब जानवर मेरे आदेश मानेंगे। उसने चाल चली। रात को जब सब सो रहे थे, उसने तालाब में जहर डाल दिया ताकि सब बीमार पड़ जाए और वो कह सके कि तालाब को साफ करने का हक उसी का है। सुबह जब जानवर पानी पीने आए तो मोती हाथी ने देखा कि मछलियां मर रही है। उसने तुरंत सबको रोका, रुको, इस पानी में कुछ गड़बड़ है। शेर ने सूंघा और बोला, कोई चाल चली गई है। गुड्डू बोला, मुझे याद है, रात में किसी की चाल की आवाज आई थी। चिंटू बोला, मैंने पेड़ से देखा था, वो लोमड़ी थी। शेर गरज उठा, लीलू, अगर तू सामने नहीं आई तो ये जंगल तुझे कभी माफ नहीं करेगा। लीलू डरकर बाहर आई और सच कबूल कर लिया। शेर ने कहा, सजा के तौर पर तू अगले 1 महीने तक जंगल की सफाई करेगी। लीलू ने सिर झुका लिया और बोली, मुझे माफ कर दो, मैं अपनी गलती सुधारूंगी। कई दिन बीत गए। सब जानवर मिलकर काम करते रहे। लीलू ने सफाई की, चिंटू ने पेड़ लगाए, गुड्डू मिट्टी लाया और मोती पानी भरता रहा। धीरे धीरे आकाश में बादल छाने लगे, बिजली चमकी और फिर झमाझम बारिश हुई। सारा जंगल हरा भरा हो गया। सब खुशी से नाचने लगे। चिंटू डाल से डाल कूदने लगा, गुड्डू गाना गाने लगा, मोती सूंड से पानी उछालने लगा और शेर मुस्कुराकर बोला, ये है असली जीत, जब सब साथ हों।